हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम यू टू ट्रिपल एस। मैं शोएब। गाइस, जैसा आप सबको पता ही है कि हमने टाइपिंग कोर्स कंप्लीट कर लिया। अब हमारे एंड से क्वेरी क्लासेस आ रही हैं। ओके, लास्ट मैंने आपको आंसर किया था कि आप अपनी स्पीड को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हो। तो अगर आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन से, वहाँ से जाके आप वो वीडियो भी देख सकते हो। और जो हमारा टाइपिंग कोर्स था, अगर आप उसमें से भी कोई वीडियो देखना चाहते हो तो आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ओके, तो स्टार्ट करने से पहले मैं ये बता दूं, आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि हमारे एंड से जो भी फर्दर वीडियो आएगी वो आपको टाइम पे नोटिफाई हो जाए। ओके, तो सबसे पहले गाइज मैं आपकी क्वेरी का आंसर कर दूं कि आप ये पूछ रहे हो कि बैक स्पेस की को अगर हम करेंगे ज़्यादा यूज़ तो इससे क्या होगा। ठीक है, टाइपिंग पे इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। इसके लिए मैं आपको जो कंसेप्ट समझाऊंगा पहले आप वो समझें। ठीक है, तो आप गाइज जब भी किसी भी पैराग्राफ का एनालिसिस करोगे जिसको आप टाइप करोगे करते हो, ठीक है, उस पैराग्राफ में क्या होता है, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी स्पेलिंग हमें ऑलरेडी पता होती है। ठीक है, और उसी पैराग्राफ में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी स्पेलिंग हमें नहीं आती है। ठीक है, और अगर आती भी होगी तो थोड़ी सारी भूलती होगी। ठीक है, तो इन वर्ड्स को हम ज़्यादा जल्दी टाइप कर सकते हैं इन कंपैरिजन विद दीज टाइप ऑफ वर्ड्स। ओके, अब क्या करना है, आपने बैक स्पेस की को, ठीक है, जो फैमिलियर वर्ड्स हैं, ठीक है, जिन वर्ड्स के साथ आप फैमिलियर हो उन वर्ड्स के साथ आपने बैकस्पेस की बहुत कम यूज़ करनी है। क्लियर। और जो यूनिक वर्ड्स हैं जिनकी स्पेलिंग आपको नहीं आती है, ठीक है, उन वर्ड्स के साथ आपने बैकस्पेस की को ज़्यादा यूज़ करना है। ठीक है, अगर आप बैकस्पेस की का यूज़ कर रहे हो यूनिक वर्ड्स के साथ, ठीक है, उससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी। ओके, और अगर आप बैकस्पेस की को कम यूज़ करोगे फैमिलियर वर्ड के साथ, उससे क्या होगा, आपकी स्पीड इंक्रीज करेगी। क्लियर यहाँ तक। ठीक है, अगर आपको कहीं पे नहीं समझ आई वीडियो रिवाइंड कर लें, वापस क्लियर हो जाएगा आपको। ठीक है, अब होता क्या है, हमारी एक्यूरेसी कम क्यों आती है, क्योंकि हम यूनिक वर्ड्स को गलत टाइप कर देते हैं। फैमिलियर वर्ड्स को तो हम सही टाइप कर लेते हैं, बट यूनिक वर्ड्स को गलत टाइप करने की वजह से हमारी एक्यूरेसी कम आती है। अगर यूनिक वर्ड्स पे आप बैकस्पेस की ले रहे हो ना, तो आपकी एक्यूरेसी ज़्यादा होगी। फैमिलियर वर्ड्स के साथ तो ऑलरेडी आप फैमिलियर हो, वो तो सही टाइप होने, ठीक है, वहाँ पे एक्यूरेसी आपके साथ कोई क्लैश नहीं कर रही है। बट यूनिक वर्ड्स के साथ क्लैश आ रहा है तो वो बैकस्पेस की वो क्लैश खत्म कर रही है। ठीक है, ऑटोमेटिकली आपकी एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी। कंसेप्ट आपको ये यहाँ पे क्लियर होना चाहिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि बैकस्पेस की का जेन्युइन यूज क्या होता है। ठीक है, यहाँ तक आपको पता चल गया। अगर किसी तरह की प्रॉब्लम है आप वीडियो रिवाइंड करके देख सकते हैं। ठीक है, अब और गाइज मैं आपको ये बता दूं कि बैक स्पेस की बहुत ज़्यादा यूज़ करने का मतलब क्या हो गया, आपकी जो स्पीड है वो कम हो जाएगी। कैसे, उसके लिए मैं आपको एक कंसेप्ट दे दूं कि 5 की स्ट्रोक्स का होता है 1 वर्ड। ठीक है, 5 की स्ट्रोक्स का मतलब क्या हो गया कि आप कीबोर्ड की किसी भी की को 5 टाइम जब प्रेस करोगे वो क्लब होके 1 वर्ड बना देगी। ओके, तो गाइज अगर आप बैक स्पेस की बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हो, इसका मतलब आप जो की स्ट्रोक्स कर रहे हो वो बैक स्पेस की से कर रहे हो। ठीक है, तो ये तो कहीं कंसीडर होगी नहीं, क्योंकि कंसीडर वो होना है जो आपको पैराग्राफ में कीज पूछी गई हैं। ठीक है, क्योंकि ये कहीं कंसीडर नहीं होना है, इसका मतलब यहाँ पे आपने जितनी भी की स्ट्रोक्स की ये वेस्ट हो जानी है। ठीक है, अगर आप इसके अगेंस्ट में उन कीज को प्रेस करते जो आपको पैराग्राफ में पूछी गई थी तो वो कंसीडर हो जानी थी। क्लियर। तो बैक स्पेस की जितनी मर्जी आप प्रेस करोगे तो वो कहीं कंसीडर नहीं होनी है। तो अगर आपने 10 की स्ट्रोक्स की, बट वो की कौन सी थी, बैक स्पेस की थी, इसका मतलब इसने आपके 2 वर्ड्स को निगल लिया। ठीक है, इसकी जगह आप 2 वर्ड्स लिख सकते थे। क्लियर, जो कंसीडर भी होते। तो बैक स्पेस की कि ज़्यादा बैक स्पेस की यूज़ करने का मतलब है हमारी जो स्पीड है वो कम हो जाएगी। ठीक है, आई होप गाइज आई एम क्लियर। ओके, तो नेक्स्ट आपकी ये क्वेरी थी कि ग्रॉस स्पीड कंसीडर की जाती है या नेट स्पीड कंसीडर की जाती है। ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, चलो वापस बता देता हूँ। गाइस, नेट स्पीड कंसीडर की जाती है, ना कि ग्रॉस स्पीड। ठीक है, ग्रॉस स्पीड में आपकी मिस्टेक्स भी होती हैं, नेट स्पीड में क्या होती है, आपकी मिस्टेक्स को इस एक्सक्लूड किया जाता है। ठीक है, नेट स्पीड का मतलब हो गया एक्सक्लूडिंग मिस्टेक्स, तो ग्रॉस स्पीड का मतलब हो गया इंक्लूडिंग मिस्टेक्स। ठीक है, इसलिए नेट स्पीड कंसीडर की जाती है, ना कि ग्रॉस स्पीड। क्लियर। अब मैं आपको एक कंसेप्ट भी दे देता हूँ और साथ ही साथ मैं आपको पूछता हूँ कि आप मुझे बताओ कितनी मिस्टेक्स आप कर सकते हो।
ठीक है। अगर आप कोई भी पैराग्राफ प्रैक्टिस कर रहे हो, 10 मिनट का पैराग्राफ प्रैक्टिस कर रहे हो, आप कितनी मिस्टेक्स कर सकते हो, उसके लिए मैं आपको बता दूं, आपको पता होना चाहिए। ठीक है। सबसे पहले आप मुझे बताओ कितने परसेंट एक्यूरेसी हमें चाहिए, वो है 90%। क्लियर। 90% का मतलब हो गया, अगर हम टोटल जितने भी वर्ड्स लिख रहे हैं उसका 90% हमें सही लिखना है और 10% हमें रिलैक्सेशन है कि हम गलत लिख सकते हैं। क्लियर। अब आप मुझे बताओ, अगर आपकी स्पीड है 50 तो आप 10 मिनट में कितना लिखोगे, 500 वर्ड्स। क्लियर। तो आपको रिलैक्सेशन कितनी है गलत लिखने की, 10%। ठीक है। इसका 10% निकालो, क्या होगा, 50। ठीक है। इसका मतलब अगर आपकी नेट स्पीड 50 है तो आप 50 वर्ड्स गलत लिख सकते हो। ठीक है। अगर आपकी नेट स्पीड 40 है तो आप 40 वर्ड्स गलत लिख सकते हो। ठीक है। जितनी आपकी नेट स्पीड होगी उतना आप गलत लिख सकते हो। तो गाइज आप खुद से भी निकाल सकते हो। ठीक है। अगर आपकी नेट स्पीड है 40, ठीक है, अगर आप 1 मिनट में 40 वर्ड्स लिख रहे हो, ठीक है, तो आप 10 मिनट्स में कितने लिखोगे, आप लिखोगे 400 वर्ड्स। ठीक है। अब 90% पे आप क्वालिफाई करोगे, इसका मतलब इतने वर्ड्स आपके सही होने चाहिए। ठीक है। अब 400 का 90% कितना होगा आप ये निकाल सकते हैं, और जो कि होगा कितना, 360। ठीक है। अब आपको रिलैक्सेशन कितनी दी गई है, आप गलत जा सकते हो, 10% की। ठीक है। आप इसका 10% निकालें, वो कितना हो जाएगा, 40। ठीक है। अब हमें यहाँ से ये क्लियर हो गया, जितनी हमारी नेट स्पीड होगी उतने ही वर्ड्स हम गलत लिख सकते हैं। ठीक है। 40 हमारी नेट स्पीड है तो 40 ही निकल के आया है कि अब हम इतना गलत लिख सकते हैं। ठीक है। अब आपको करेक्ट लिखने पड़ेंगे 360 वर्ड्स 400 में से। ठीक है। जो कि होगा 90%। ठीक है, 400 का। क्लियर। तो नेक्स्ट गाइज आप ये पूछ रहे हो कि नंबर रो को क्या हम वैसे प्रैक्टिस करें जैसे हम होम रो को करते हैं। ठीक है। मैं आपको बता दूं, बिल्कुल आपने नंबर रो को वैसे ही प्रैक्टिस करना है जैसे आप होम रो को करते हो। ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करोगे, उससे क्या होगा, अगर स्किल टेस्ट में आपको कोई नंबर मिल गया तो आप वहाँ पे पहले कीबोर्ड पे देखोगे, फिर कोई नई सी फिंगर लाके उस नंबर को प्रेस करोगे, पूरे हाथ की पोजीशन डिस्टर्ब कर लोगे, फिर नई से पोजीशन बनाओगे, फिर टाइपिंग स्टार्ट करोगे, पैनिक हो जाओगे। ठीक है। तो जो आपकी जितने टाइम बचता होगा उसमें सारी आपकी टाइपिंग डिस्टर्ब हो जाएगी, काफ़ी ज़्यादा चांसेस कम हो जाएंगे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई होने के। इसलिए हमेशा ये रिकमेंड किया जाता है, आपने ओवरऑल अच्छा रहना है। ठीक है। आप नंबर रो पे भी अपनी कमांड वैसे ही रखें जैसे आपकी कमांड होम रो पे है। ठीक है। इसलिए अगर आपको कोई नंबर आप वहाँ पे आपको मिल जाता है स्किल टेस्ट में, आप वहाँ पे आराम से टाइप कर लें, और आपको एडवांस में बताओ इस नंबर की को हमने किस फिंगर के साथ स्ट्राइक करना है, आपको कीबोर्ड देखने की भी जरूरत ना पड़े। क्लियर। आई होप मैं आपको आंसर कर पाया हूँ। और गाइज अब जो गाइज 35 से 40 के बीच में फॉल कर रहे हैं वो मुझे क्वेरी पूछ रहे हैं कि क्या हम स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर पाएंगे, जैसा कि जेके एसएसबी की तरफ से डेट आ चुकी है, 11 अक्टूबर से स्किल टेस्ट कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है। उनको मैं आंसर कर दूं, गाइज बिल्कुल आप स्किल टेस्ट क्वालिफाई कर पाओगे। ठीक है। आपको अब किस पे ध्यान देना है, आपको एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। ठीक है। आपको एक्यूरेसी मेंटेन रखने की कोशिश करनी है, ऑटोमेटिकली आपकी स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा स्लो टाइप करना है। ठीक है। अब आप ये जो आपको 11 अक्टूबर तक का जो टाइम है, इसमें आप घर पे जो प्रैक्टिस कर रहे हो उसमें स्लो टाइप करना। देखो कि स्लो टाइप आप करोगे उससे क्या होगा, आपकी जो एक्यूरेसी है वो मेंटेन रहेगी, स्पीड आपकी ऑटोमेटिकली आप देखोगे कुछ वर्ड्स का इंक्रीमेंट आपको लग गया है। क्लियर गाइज। गाइज इतना ही था। आपको कैसी लगी वीडियो लाइक करके बताएं। ओके गाइज, थैंक यू, बाय, कीप प्रैक्टिसिंग, बाय गाइज।